आज हम बनाएंगे इंस्टेंट मिठाई बेट से चम-चम जो कि बहुत खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट है चले शुरू करते हैं से बनाना इसके लिए हमने एक कप चीनी और एक कप पानी लिया है इसमें हम सैफ्रॉन और येल्लो लेमन फूट कलर एड़ करेंगे आप फूट कलर इसके भी कर सकते हैं और इसको हम हलका सा चिपचिपा होने तक पका लेंगे हमें इसमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है वस इसको चार से पांच मिनट हम पका ल आप बहुती घर के समान से इस मिठाई को तयार कर सकते हैं और बहुती इंस्टेंट मिठाई बनकर तयार हो जाती जो कि खाने में बहुती टेस्टी बनती है इसके लिए हमने आठ से दस बदाम लिए हैं और कुछ काजू लिए हैं इसको हम ग्राइंड कर लेंगा आप इसको चॉप भी कर सकते हैं और हम ने चार चममच ताजी मलाई ली है, आप एक सदो दिन की मलाई ले सकते हैं, और इसमें हम चार चममची मिल्क पाउडर एड़ करेंगे और दो से तीन चममच हमने इसमें काजु और बनाम को ग्राइन करें रखा था उसको हम एड़ करेंगे प्रू टेवल स्पून हम इसमें शुगर एड़ करेंगे और से तू से थी स्पून हम इसमें नारील कबराधा एड़ करेंगे आप दिए अब इसको फ्रिज में ठंडा होने के लगतेंगे अब हमने ब्रेट के पीस लिया है और हम ग्लास की साहिता से गोल कड कर लेंगे का इस तरह हम सारे ब्रेट tvåset कर लेंगे और जो बागी ब्रेट को बच्चा उब पीस है उसको हम आगर रैस्पी में यूज कर लिए अब हमारे बीज है लेज में अब बन कर तयाय है जैंब कर लें को चाशनी हमें ठंडी ही यूज करनी है हमें गरम चाशनी यूज नहीं करने हैं इसमें हम अपने जो हमने चम चम बना के रखिव को इसमें डिप करेंगे और इसको प्लेट में नारिक बुरादय में हम रिथे अब इसको साइडनी प्लेट में अलग रखेंगे इसी तरह हम सारी चम-चम बना कर तयार कर लेंगे जो कि हबारी बहुत ही इंस्टेंट चम-चम बनकर तयार होजाएगी आप इसकी गानिशिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं हमने इसको पिष्टा चेरी और चांदी के वर्ख से गानिश किया है और हमने थोड़ा सैफरन भी यूज़ किया है बहुत ही चेश्टी मिठाई बनकर तयार है आप इसको इसको इंस्टेंट बना कर तयार कर सकते हैं 10 नट से 15 मिठाई बनकर तयार हो जाते हैं बहुत ही टेस्टी और डिशिस इंस्टेंट चंचं बनकर तयार हैं अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आयों तो आप मारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसको हम आपको कट करकर दिखाते हैं बहुती स्टॉप्ट और डिलीशियस रेस्पी देखिए वैंट्स बिल्कुल मार्केट जैसी चंचं मनकर तयार है हुआ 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 हो वाग हुआ हला हुआ हुआ now झाल झाल